दोस्तों, सर्दी जुकाम और खांसी के घरेलू उपचार। दोस्तों, तुलसी सर्दी और खांसी की परेशानी को दूर करने के लिए तुलसी की पत्तियां काफ़ी लाभकारी हो सकती हैं। यह खांसी की समस्याओं को दूर करने में प्रभावी हैं। इसके लिए तुलसी की पत्तियों की चाय या फिर इसके रस को काली मिर्च के पाउडर में मिक्स करके पीने से आपको काफ़ी लाभ मिलेगा। दोस्तों, एलोवेरा खांसी की समस्याओं को दूर करने के लिए एलोवेरा का सेवन करें। खास तौर पर अगर आपके बच्चों को खांसी की परेशानी काफ़ी ज़्यादा हो रही है तो इस स्थिति में एलोवेरा आपके लिए प्रभावी है। इसके लिए 1 चम्मच एलोवेरा का रस लें, इसमें थोड़ा सा शहद मिक्स करके इसका सेवन करें।